कंसल का गीजर आया हुआ हमारे पास, इसमें किसी ने नए मैकेनिक से या किससे खुलवाया वो तो हम नहीं जानते हैं, लेकिन ये जो है ये तोड़वा दिया है। ये जो है इनलेट होता है ये गीजर का, ये पूरा टूट गया है, जड़ से ही अलग हो गया है। तो भाई इसमें तो यही होना पड़ेगा, या असेंबली चेंज करनी पड़ेगी, या फिर अगर इतना पार्ट मिल गया कोई तो इतना पार्ट अलग से लगाया जा सकता है, लेकिन अगर नहीं मिला तो पूरी असेंबली ही इसकी चेंज करनी पड़ेगी। तो भाई ध्यान दीजिए थोड़ा सा, मैकेनिक को जो प्रॉपर काम करता है गीजर का उसी को बुलाकर उसी से ही काम कराएं, अन्यथा ये सब नुकसान होते रहेंगे, ज्यादा नुकसान हो जाएगा। बहुत ही नॉर्मल काम था, 200 रुपए में सारा कुछ इनका काम हो जाता, लेकिन बुला के मैकेनिक को, नए मैकेनिक को, या कम खर्चे में काम हो जाए, खुद तोड़ लिया कस्टमर ने।